अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो बना रहा हूँ। एक बहुत ही कॉमन वायरल इन्फेक्शन फ्लू लाइक इलनेस के साथ फैल रही है, जिसमें नज़ला ज़ुकाम की अलामतें आती हैं, छींकें आती हैं, सिर में दर्द शदीद होता है, जिस्मों में दर्दें होती हैं, पट्ठों का खिंचाव बहुत ज़्यादा होता है। आपको लगता है जिस तरह आपको हल्का हल्का बुखार चढ़ रहा है और शाम को ज़्यादा चीज़ें आपको तंग कर रही होती हैं। और उसके बाद कुछ लोगों में पेचेस और उल्टियाँ और पेट दर्द भी इस बीमारी के साथ होता है। बेसिकली एक न्यू वायरल कोविड का स्ट्रेन है JN1, वो फैल रहा है इस हिसाब से और बहुत ज़्यादा स्पीड से फैल रहा है। एक घर में अमूमन सबको अलामतें आ रही हैं। वैक्सीन इसके अगेंस्ट अभी तक जो आपने कराई होती है वो काम नहीं करती है, उसको इवेड कर जाता है। ये ट्रांसमिट एक दूसरे से इसकी ट्रांसमिशन बहुत ज़्यादा है, एक दूसरे को बहुत स्पीड से फैलता है। और इसमें जो सारी ज़्यादा चीज़ें ना वो अपर थ्रोट की हैं, गले की और साइनसेस की, थ्रोट की, इनकी ज़्यादा है। अल्हम्दुलिल्लाह लंग्स की इन्वॉल्वमेंट बहुत कम होती है इसमें। लेकिन जो मरीज़ ज़्यादा जिन अलामतों से आ रहे हैं ना पिछले 2-3 हफ्तों से, जो मेरे पास अली मेडिकल सेंटर है फेट में और इस्लामाबाद मेडिकल कम्प्लेक्स H11/4 इस्लामाबाद में जो आ रहे हैं ज़्यादा, उनमें ज़्यादा खांसी है। इसकी ऐसी खांसी स्टार्ट होती है जिससे खांसी कर करके ना मरीज़ की चेस्ट में पेन, कनपट्टी में पेन और कहते हैं कि हर जगह जिस्मों में दर्दें स्टार्ट हो जाती है। और खांसी इतनी बुरी होती है कि उल्टी भी आ जाती है और रात को बहुत ज़्यादा आ रही होती है ये खांसी, जिसकी वजह से उनकी नींद भी ख़राब होती है और हर किस्म के वो टोटके करके आते हैं और खांसी बेहतर नहीं होती। बहुत आसान सा है। एक तो जब भी हो अपने आप को आइसोलेट कर लें, दूसरों को लगाने से बचाएं, पानी ज़्यादा इस्तेमाल करें, हाइड्रेशन भी अच्छी रखें और न्यूट्रिशन भी अच्छे रखें, अच्छी खुराक खाएं, प्रोटीन डाइट का इस्तेमाल ज़्यादा करें जिसमें अंडे गोश्त वगैरह है। ठंडी खट्टी चीज़ों से थोड़ा सा परहेज़ करें और साथ ही चाय, काफ़ी, जोशांदा वगैरह इसका इस्तेमाल ज़्यादा करें, शहद का इस्तेमाल ज़्यादा करें। और अमूमन इन चीज़ों से कुछ मरीज़ों में खांसी बेहतर हो जाती है। अगर खांसी बेहतर नहीं होती और आपको ज़्यादा तंग करती है तो ज़ाहिर बात है डॉक्टर से रिव्यू करें, उसका वर्कअप कराएं। और इसमें बड़ी अच्छी दवाई है जो 2 से 3 दिन की दवाई से ही आपको माशाल्लाह इसकी खांसी से छुटकारा मिल जाता है। तो अपना भी ख्याल रखें, अपनी फैमिली का ख्याल भी रखें और एहतियात करें। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू।